जंगल में सब जानवर प्यास से बेहाल थे। तभी तोता यह देखता है और सबकी जान बचाने की सोचता है। फिर तोता दूर पहाड़ की बर्फ पिघलाकर पानी लाता है और बड़े बड़े मटकों में भर देता है। फिर मटके लेकर जंगल में आता है और सभी जानवरों को पानी पिलाता है। सभी जानवर खुशी से पानी पीते हैं और अपनी प्यास बुझाते हैं। लेकिन यह तोता रोने लगता है क्योंकि किसी ने लाइक और सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया।